हाँ फ्रेंड्स मुझे आपको स्वागत करुँच स्मिता टेक्निकल ओडिया यूट्यूब चैनल को। फ्रेंड्स आपण मैंने आपण मोबाइल तो रिंगटोन सेट करते ऑडियो रिंगटोन जैकि आपण मोबाइल कौन कॉल आसले सी ऑडियो रिंगटोन बाजुव। फ्रेंड्स आपण मैंने कौन जानते जदि आपण मैंने आपण मोबाइल कौन कॉल आसो एक वीडियो चलो वीडियो रिंगटोन आसो जपर रिंगटोन कौन गीत बाजुची ऑडियो सेहीपरि वीडियो बाज। तो फ्रेंड्स आज वीडियो आम जाना किपर आप मोबाइल आप वीडियो रिंगटोन सेट करेंगे। फ्रेंड्स वीडियो रिंगटोन टी आप जेकोसी पर्टिकुलर नंबर पर सेव करेंगे किसी कंटाक्ट्स उपर सेव करती चाहे सब कंटाक्ट उपर सेव करती। फ्रेंड्स सबू नंबर अलग अलग वीडियो आप सेव करें जहाँद्वारा जो नंबर कॉल आसले से वीडियो बाजिब। तो फ्रेंड्स चलते आरंभ करने पूर्व फ्रेंड्स मुझे रिक्वेस्ट कर दूँ प्लीज़ सब्सक्राइब जो बटन अच्छे प्लीज़ दबाई दिखाँ कारण बिल्कुल मागणा आ फ्री आपको से कौन पैसा देवा पड़ो नहीं। आप जो सब्सक्राइब करते मो वीडियो आप रेगुलर देखिपारे जहाँद्वारा आपको बहुत हेल्प हो। तो फ्रेंड्स आप प्ले स्टोर ओपन कलापर आपको गोटे आप्लिकेशन डाउनलोड करा पड़ो जहाँ हूँ वीडियो कलर आईडी यार लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन दे जहाँद्वारा आप अति सहज से लिंक को फॉलो करी ये आप्लिकेशन को डाउनलोड करा पड़। देखो फ्रेंड्स 1 मिलियन डाउनलोड अच्छी 4.2 बहुत बढ़िया रेटिंग अच्छी 5 रु 4.2 मिली मार्क ए आप्लिकेशन को। तो फ्रेंड्स चलते आपको ओपन करवा। ओपन कलापर देखो आपको ये गोटे प्लस आइकन देखा से प्लस आइकन उपर क्लिक करा पड़ो। प्लस आइकन क्लिक कलापर आप जो नंबर को रखा चाहते आप कंटाक्ट रे आपड़ से नंबर को ये रखीदे। तो फ्रेंड्स जपर मुझे गोटे नंबर को ये रखीदे देखो ग्रुप जो प्लस आइकन क्लिक करा पड़ो। क्लिक कलापर आपन सामने एपरी गोटे वीडियो ऑप्शन खोल। तो आप ये सिंपल जातु तो ये जानते वीडियो ऑप्शन अच्छी वीडियो पर क्लिक करूँ आप मोबाइल जी भी वीडियो अच्छे आप रखु मुझे बाबू सान को नुआ गीत से वीडियो रखीदे। तो देखला यही नंबर जिते मोर कॉल आसो तो मोर वीडियो रिंगटोन बाजिब या आपके देखे दूसरी। तो फ्रेंड्स ये बहुत इजी आपण पिला मानकर छोट वीडियो रखीदे आप जो कॉल आए वीडियो बाजो कि आप गर्लफ्रेंड वीडियो रखिए आपको जो कॉल आए आपको मूडटा पूरा ठीक है कारण से वीडियोटा ऑटोमेटिक चलो और कॉल एक्सेप्टर ऑप्शन मिल जाव। तो फ्रेंड्स चलते गोटे नंबर कॉल करा देखिए किपर लगुच पारे मोर कॉल आएगा गोटे वीडियो चलुची मोर एक्सेप्टर ऑप्शन अच्छी आंसर एपटू डिस्प्ले ऑप्शन अच्छी। तो मुझे कॉल टी काटुची। फ्रेंड्स आप देखिपारे मोर ए कॉल आसला मो वीडियो रिंगटोन बाजुची। तो फ्रेंड्स बहुत सुंदर लगे जी भी देखिए फास्ट पचार भाई ये किपरि कल। फ्रेंड्स जदि वीडियो आपको टिके पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करूँ आ प्लीज़ चैनल को तो सब्सक्राइब करा बिल्कुल भूलु ना। मुझे भूलु ना कहीं कौन कारण 90% लोग सांग मैंने टिके शुणी 90% लोग वीडियो देख सारा चैनल को सब्सक्राइब करा वीडियो को लाइक करा भूल जाए। तो प्लीज़ मैं आपको मन पकड़ दूसरी चैनल को लाइक